नमस्कार भारत 360 को आपण मानको स्वागत करुछि मु बंदिता आसीबा संपूर्ण खबर को भुवनेश्वर हाई सिक्युरिटी जोन ने हाई ड्रामा मां बेकरे छुरी लगाइला पुओ विधानसभा गेट सम्मुखरे घटी छै घटना मां बेकरे छुरी लगाई हत्या धमक देथिला पुओ घरै कलह परे छुरी लगाई हत्या करबा को धमक देथिबा सूचना मिलिछि कौशलक्रमे पोठारु मां को अलगा करथिले पुलिस यहाँ पर दुई जन को उठाई नैछि पुलिस या पूर्वर मध्य निज बेकरे ब्लेड लगाई युवक जनक आत्महत्या उद्यम करथिबा सूचना मिलिछि युवक जनक इंग्राजी हिंदी ओडिया भाषा रे कथा होछंती मानसिक विकारग्रस्त भली बारंबार प्रलाप करुथिला युवक जनक उभय मां और पुओं कथा कौन तालमेल रहुना तेब से घर नयागढ़ रे बोली सूचना मिली माय फादर एंड माय मदर किल्ड वुमन एंड ए पर्सन ऑफ आवर विलेज हु वर द मास्टर माइंड ऑफ द मैटर प्लीज रीड कैन द पेपर जाहु पड़ी जी पढ़ तो से विषय रे आ मु आपन को दे परिबे गवर्नर गवर्नर साहब गणेश जी मैं कहना चाहता हूँ कि अगर मेरी इन्फॉर्मेशन गलत हुआ तो आप जो कोई भी सजा देंगे मुझे मैं स्वीकार करूंगा बिलीव मी सर आई एम नॉट मेंटल बिलीव मी आई कैन गिव यू मेनी प्रूफ ଅଫିସ ଗଲା ବେଳକୁ ଦେଖିଲି ଯେ ଗୋଟେ ଯୁବକ ଗୋଟେ ସ୍ତ୍ରୀ ଲୋକଙ୍କୁ ମହିଳାଙ୍କୁ ବେକରେ ଛୁରୀ ଲଗେଇକି ଏଠି ସେକ୍ରେଟେରିଏଟ୍ ସାମ୍ନାରେ ତାଙ୍କୁ ମାରିଦେବାର ହତ୍ୟା କରିବାର ଧମକ ଦେଉଥିଲେ କଣ ପାଇଁ ବୋଲିକି ସେଟା ସ୍ପଷ୍ଟ ହେଇନି ଆମର ପୋଲିସ ଭାଇମାନେ ତାଙ୍କୁ ନେଇକି ଯାଇଛନ୍ତି ସେ କଥା ହେଇକି ସେମାନେ ତାଙ୍କର ଫାଇନାଲ କରିବେ କ'ଣ अधिक आलोचना पाई फोन लाइन अच्छे प्रतिनिधि अजेश मल्लिक अजेश गोटे अभावन घटना विधानसभा सम्मुखें एमती एक अभावन घटना एमती एक सीन क्रिएट है किसी समय पाई हईचई सृष्टि हो जाता कौन थी पूरा घटना पक्षर कारण ନିଶ୍ଚୟ ଦେଖନ୍ତୁ ବନ୍ଦିତା ବର୍ତ୍ତମାନ ଯଦି ଆମେ କହିବା ଯେତେବେଳେ ବିଧାନସଭା ଗୃହ କାର୍ଯ୍ୟ ମୁଲତବୀ ନେଇ ଆଲୋଚନା ଗୋଟେ ସଦାରମ୍ଭ ହୋଇଥିଲା ସେ ବିଧାନସଭା ବାହାରେ ଭଳି ଏକ ହାଇ ଡ୍ରାମା ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଥିଲା ଯାହାକି ଗୋଟେ ଚର୍ଚ୍ଚା ବିଷୟ ବର୍ତ୍ତମାନ ହୋଇଛି କିନ୍ତୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ଏହି ଘଟଣା ପଛର ରହସ୍ୟ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ସାମ୍ନାକୁ ଆସିପାରେ ନାହିଁ କିନ୍ତୁ ପ୍ରାରମ୍ଭିକ ସୂଚନାରୁ ଯାହା ଯୋଉ ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷଦର୍ଶୀମାନେ ରହିଛନ୍ତି କିମ୍ବା ନିକଟରେ ଯୋଉମାନେ ବି ସୁରକ୍ଷା କର୍ମୀମାନେ ରହିଛନ୍ତି ସେଇ ଯୋଉ ବ୍ୟକ୍ତିର ବା ଯୁବକର ଆଚରଣରୁ ଯାହା ଲାଗୁଥିଲା ସେ ମାନସିକ ବିକୃତ ଥିବା ମଧ୍ୟ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ମଧ୍ୟ କୁହାଯାଉଛି ଯେଭଳିକି ସେଇ ଯୁବକ ଜଣକ ମାସେ ପୂର୍ବରୁ ମଧ୍ୟ ନିଜ ବେକରେ ବ୍ଲେଡ ଲଗେଇ ଆତ୍ମହତ୍ୟା ଉଦ୍ୟମ ମଧ୍ୟ କରିଥିଲା କିନ୍ତୁ ଆଜିର ଆପଣ ଘଟଣା ଯଦି ଦେଖିବେ ଏଭଳି ପାଖାପାଖି 12 ସମୟରେ ସେ ଯୁବକ ଜଣ ହଠାତ୍ ବିଧାନସଭା ଗେଟ୍ ସମ୍ମୁଖରେ ଯେତେବେଳେ କଡା ସୁରକ୍ଷା ବଳୟ ମଧ୍ୟ ରହିଛି ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ବିଧାନସଭା ପାଖାପାଖି 25 ଫୋର୍ସ ରହିଛନ୍ତି ପାଖାପାଖି 100 ଅଫିସର ମଧ୍ୟ ରହିଛନ୍ତି ଏଭଳି ସ୍ଥଳରେ ଯେତେବେଳେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ବ୍ୟବସ୍ଥାକୁ କଡାକଡି କରାଯାଇଛି ହଠାତ୍ ସେ ବିଧାନସଭା ସମ୍ମୁଖରେ ଯୁବକ ଜଣକ ଏଭଳି ଆଚରଣ ପ୍ରଦର୍ଶନ କରିଥିଲା ଏବଂ ଯାହା ସୂଚନା ମିଳୁଛି ସେ ତାଙ୍କ ସମ୍ପର୍କରେ ମା ବୋଲି ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ପ୍ରାରମ୍ଭିକ ସୂଚନା ମିଳୁଛି ଏବଂ ତାକୁ ତାଙ୍କ ବେକରେ ଛୁରୀ ଲଗେଇ ହତ୍ୟା ଉଦ୍ୟମ ମଧ୍ୟ କରିଥିଲା ଏଭଳିକି ସେଠାରେ ମଧ୍ୟ ଜୋର ଚିଲେଇ ମଧ୍ୟ କିଛି କହୁଥିବା ଭଳି ସାମ୍ନାକୁ ଆସିଥିଲା ଯାହାକି ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ବି ଯେହେତୁ ଘଟଣା ଖବର ଆସିବା ପରେ ପୋଲିସ ମଧ୍ୟ ପହଞ୍ଚି ସେଠାରୁ ମା ପୁଅଙ୍କୁ ଉଠାଇ ନେଇଛି ଥାନାକୁ ଉଠାଇ ନେଇଛି କିନ୍ତୁ ଯାହା ପ୍ରାରମ୍ଭିକ ସୂଚନା ଯୋଉ ପିଲା ଯୋଉ ପ୍ରତ୍ୟକ୍ଷଦର୍ଶୀ ଦେଖିଥିଲେ କିନ୍ତୁ ସେ ପିଲାର ଯାହା ଆଚରଣ ଦେଖିବାକୁ ମିଳିଥିଲା ଯାହା ମଧ୍ୟ କହୁଥିଲା କିନ୍ତୁ କିଛି ଘରୋଇ ପାରିବାରିକ କଳହ ସହିତ କିଛି ଏଭଳି ଚାକିରିବାକିରି କ୍ଷେତ୍ରକୁ ନେଇ ସେ ମଧ୍ୟ ଅସନ୍ତୁଷ୍ଟ ଥିଲା ଏଭଳିକି 2 ବର୍ଷ ହବ ଘରକୁ ମଧ୍ୟ ଯାଉନଥିଲା କିନ୍ତୁ ତାଙ୍କ ମା ନୟାଗଡ଼ ଯୁବକ ଜଣଙ୍କ ନୟାଗଡ଼ ବୋଲି ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା ମଧ୍ୟ ସୂଚନା ଆସୁଛି ଏବଂ ତା ମା ମଧ୍ୟ ତାଙ୍କୁ ନେବାକୁ ଆସିଥିଲେ ଆଜି ମଧ୍ୟ ହସ୍ପିଟାଲ ଯାଇ ସେ ମଧ୍ୟ ଘରକୁ ଫେରିଥାନ୍ତି ବୋଲି ମଧ୍ୟ କୁହାଯାଉଛି କିନ୍ତୁ ଯିବା ମାତ୍ରରେ ଏଭଳି ସେ ଆଚରଣ ଦେଖେଇଥିଲା ହଠାତ୍ କେହି କିଛି ବୁଝିବା ପୂର୍ବରୁ ବିଧାନସଭା ଗେଟ୍ ସମ୍ମୁଖରେ ଅର୍ଥାତ୍ ମଝି ରାସ୍ତାରେ ସେ ଏଭଳି ଏକ ପ୍ରକାର ଡ୍ରାମା କରିଥିଲା ଯାହାକି ହଠାତ୍ ମା ବେକରେ ଛୁରୀ ଲଗାଇବା ସହିତ ସେଠାରେ ଜୋର ମଧ୍ୟ ଝିଲାଇଥିଲା କିଛି ନେତା ମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କ ନାଁ ଏଭଳି ନେଇ ମଧ୍ୟ ସେଠାରେ ମଧ୍ୟ ଜୋର ମଧ୍ୟ ଗାଳିଗୁଳଜ କରୁଥିଲା ଏବଂ କି ପାରିବାରିକ ମା ବାପା ତାଙ୍କ ପ୍ରତି କିଛି ଅବହେଳା କଥା ମଧ୍ୟ କହୁଥିଲା ଏଭଳି ଅନେକ କଥା ମଧ୍ୟ
ଯଥା ସେଭଳି କଳା କରୁଥିବା ମଧ୍ୟ କୁହାଯାଉଥିଲା। କିନ୍ତୁ ଘଟଣାର ସତ୍ୟ ଏକ୍ଚୁଆଲି ଘଟଣାର ପତ୍ର ସତ୍ୟ ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ସୁଦ୍ଧା କୌଣସି ସୂଚନା ମିଳିପାରି ନାହିଁ। କିନ୍ତୁ ଯାହା ବି ହେଉ ଘଟଣା ଯାହା ବି ହେଉ ବିଧାନସଭା ସମ୍ମୁଖରେ ଯେତେବେଳେ ଏଭଳି ଆକ୍ରମଣ ପ୍ରଦର୍ଶନ କରିବା ପଛରେ କଣ କାରଣ, କାରଣ ଭୁବନେଶ୍ୱର ହୁଏତ ଅନେକ ସ୍ଥାନ ମଧ୍ୟ ରହିଛି କିନ୍ତୁ ହଠାତ୍ ବିଧାନସଭା ସମ୍ମୁଖରେ ଯୁବକମାନେ ଏଭଳି ଆକ୍ରମଣ କାହିଁକି ପ୍ରଦର୍ଶନ କଲା। ଦେଖୁଛି ପୋଲିସ ରହିଛି, ସେଠାରେ ସମ୍ପୂର୍ଣ୍ଣ ସୁରକ୍ଷା ବ୍ୟବସ୍ଥା ରହିଛି, ହଠାତ୍ କଣ ପାଇଁ ଏଭଳି ଆକ୍ରମଣ କଲା ତାକୁ ନେଇ ବର୍ତ୍ତମାନ ସମସ୍ତେ ଗୋଟେ ସନ୍ଦେହ ଘେରରେ ରହିଛନ୍ତି। ହୁଏତ ଯେଭଳି ଆକ୍ରମଣ ପ୍ରଦର୍ଶନ କରିଥିଲା ପୋଲିସ ମଧ୍ୟ ପାଖକୁ ଯିବାକୁ ମଧ୍ୟ ଭୟ କରିଥିଲା, ଏଭଳିକି ପୋଲିସ ମଧ୍ୟ ହତ୍ୟାକାମକୁ ଦଉଥିଲା ପିଲାଟି ଆସିକି ମାରିଦେବି ବୋଲି। ଏଭଳି ଏକ ପାଖାପାଖି 10 ମିନିଟ୍ ଧରି ସେଭଳି ଡ୍ରାମାବାଜି କରିଥିଲା, ପୋଲିସ ମଧ୍ୟ ପାଖକୁ ଯିବାକୁ ମଧ୍ୟ ଭୟ କରିଥିଲା। ଅନେକ ବୁଝା ସୁଝା ପରେ ମଧ୍ୟ ପୋଲିସ ପହଞ୍ଚିଥିଲା, ପୋଲିସ ପହଞ୍ଚି ଏବଂ ମହାପୁଅଙ୍କୁ ମଧ୍ୟ ଥାନାକୁ ବର୍ତ୍ତମାନ ଉଠାଇ ନେଇଛି। ହଠାତ୍ ହୁଏତ ଜଣାପଡ଼ିବ ପରବର୍ତ୍ତୀ ମୁହୂର୍ତ୍ତରେ ପୋଲିସ ପଚରା ଉଚରା ପରେ ପିଲାଟି କାହିଁକି ଏଭଳି ଆଚରଣ କଲା କିମ୍ବା ହଠାତ୍ ବିଧାନସଭା ସମ୍ମୁଖରେ ଏଭଳି କାହିଁକି ଘଟାଇଲା ଏବଂ ମା ବେକରେ କଣ ପାଇଁ ଛୁରୀ ଲଗାଇଲେ ସେ ନେଇକି ପୁରା କାରଣ ଆଉ କି ସମୟ ପରେ ହୁଏତ ସ୍ପଷ୍ଟ ହୋଇପାରେ, ଯେହେତୁ ପୋଲିସ ଉଭୟଙ୍କୁ ଉଠାଇ ନେଇ ସାରିଛି। ଧନ୍ୟବାଦ ଜଜ୍ ସବିଶେଷ ଆଲୋଚନା ପାଇଁ। ବିଧାନସଭାରେ ବିଦ୍ୟୁତ୍ ତାତି, ବିଦ୍ୟୁତ୍ ବିଲ୍ ବୃଦ୍ଧି ବିରୋଧରେ ବିରୋଧୀଙ୍କ ମୁଲତବୀ ପ୍ରସ୍ତାବ ଉପରେ ଉତ୍ତର ରଖିଲେ ଶକ୍ତିମନ୍ତ୍ରୀ ଦିବ୍ୟଶଙ୍କର ମିଶ୍ର। ଗୃହରେ ବିବୃତ୍ତି ଦେଇ ଶକ୍ତିମନ୍ତ୍ରୀ କହିଛନ୍ତି ଯେ ବିଭିନ୍ନ ଦିଗକୁ ଆକଳନ କରାଯାଇ ଓଇଆର୍ସି ବିଦ୍ୟୁତ୍ ଦର ନିର୍ଦ୍ଧାରଣ କରିଥାଏ, ଜନଶୁଣାଣି କରାଯାଇ ଦର ବୃଦ୍ଧି କରାଯାଇଥାଏ। 2013-14 ଶେଷଥର ପାଇଁ ଦର ବଢ଼ିଥିଲା, ବିପିଏଲ୍ ଉପଭୋକ୍ତା ଏବଂ କୃଷକଙ୍କ ପାଇଁ ଏହା ଉଦ୍ଦିଷ୍ଟ ନୁହେଁ, 50 ୟୁନିଟ୍ରୁ ଅଧିକ ବ୍ୟବହାର କରୁଥିବା ଉପଭୋକ୍ତାଙ୍କ ପାଇଁ ଉଦ୍ଦିଷ୍ଟ, ଶିଳ୍ପ ଓ ବାଣିଜ୍ୟ ପାଇଁ ଏହା ଉଦ୍ଦିଷ୍ଟ। 7 ବର୍ଷରେ ମାତ୍ର 4% ବୃଦ୍ଧି କରାଯାଇଛି, ପିଜିସିଏଲ୍, ଏନ୍ଟିପିସି, ଏନ୍ଏଚ୍ପିସି 68 ପଇସା ବୃଦ୍ଧି କରିଛନ୍ତି। ଗ୍ରିଡ୍କୋ ବର୍ତ୍ତମାନ 8,275 କୋଟି ଟଙ୍କା ଆବଶ୍ୟକ କରୁଛି। କେବଳ ଗୋଟିଏ ରାଜ୍ୟକୁ ଛାଡ଼ିଲେ ସବୁ ରାଜ୍ୟରେ ଓଡ଼ିଶାଠୁ ଦର ଅଧିକ ଅଛି ଏବଂ ରାଜ୍ୟରେ 90 ଲକ୍ଷ ଉପଭୋକ୍ତାଙ୍କ ପାଖରେ ବିଜୁଳି ପହଞ୍ଚିଥିବା ଶକ୍ତିମନ୍ତ୍ରୀ କହିଛନ୍ତି। ସେପଟେ ଏନ୍ସିଆର୍ବି ରିପୋର୍ଟକୁ ନେଇ ଗୃହରେ ଉଦ୍ବେଗ, ଅସଦାଚରଣରେ ଦେଶରେ ଓଡ଼ିଶା ଦ୍ୱିତୀୟ ସ୍ଥାନରେ ଅଛି ଏବଂ ସାଇବର କ୍ରାଇମ୍ରେ ପ୍ରଥମ, ତେଣୁ ରାଜ୍ୟ ପାଇଁ ଏହା ଏକ ଲଜ୍ଜା ବୋଲି କହିଛନ୍ତି କଂଗ୍ରେସ ବିଧାୟକ ଦଳ ନେତା ନରସିଂହ ମିଶ୍ର। କୋଭିଡ୍ ସେଣ୍ଟରରେ ମହିଳାଙ୍କୁ ଅସଦାଚରଣ କଥା ପୁନର୍ବାର ଉଠାଇ ଉତ୍ତର ଚାହିଁଥିଲେ ନରସିଂହ, ତେଣୁ ଘଟଣାର ଅନୁଧ୍ୟାନ ପାଇଁ ସ୍ୱାସ୍ଥ୍ୟମନ୍ତ୍ରୀଙ୍କୁ ନିର୍ଦ୍ଦେଶ ଦେଇଛନ୍ତି ବାଚସ୍ପତି। ସେପଟେ କୃଷି ବିଲ୍କୁ ବିଜେଡି ଲୋକସଭାରେ ସମର୍ଥନ କରୁଛି କିନ୍ତୁ ରାଜ୍ୟସଭାରେ ବିରୋଧ କରୁଛି, ତେଣୁ କୃଷି ଆଇନ ସମ୍ପର୍କରେ ବିଜେଡି ତା ଆଭିମୁଖ୍ୟ ସ୍ୱଷ୍ଟ କରିବା ନେଇ ଦାବି କରିଛନ୍ତି କଂଗ୍ରେସ ବିଧାୟକ ସନ୍ତୋଷ ସିଂ ସାଲୁଜା। ହେଲେ ବିଜେଡି ବିଧାୟକ ଅମର ଶତପଥୀ କହିଥିଲେ ଯେ ବିଜେଡି ସାଂସଦ ଲୋକସଭାରେ ସ୍ୱଷ୍ଟ ଭାବେ କହିଥିଲେ ଯେ ବିଲ୍କୁ ଷ୍ଟାଣ୍ଡିଂ କମିଟିକୁ ପଠାଯାଉ ଏବଂ ରାଜ୍ୟସଭାରେ ମଧ୍ୟ ବିଲ୍କୁ ସିଲେକ୍ଟ କମିଟିକୁ ପଠାଇବାକୁ ଦାବି କରିଥିଲା ଦଳ। ସେପଟେ ଅନ୍ୟ ରାଜ୍ୟରେ ମନ୍ଦିର ସବୁ ଖୋଲିଲାଣି, ଓଡ଼ିଶାରେ ବି ମନ୍ଦିର ଖୋଲିବା ନେଇ ଦାବି କରିଛନ୍ତି ବିଧାୟକ ସୁରେଶ ରାଉତରାୟ। ଓଇଆର୍ସି ମାଧ୍ୟମରେ ସରକାର ଯେଉଁ ବିଦ୍ୟୁତ୍ ଶୁଳ୍କ 20 ପଇସା ୟୁନିଟ୍ ପିଛା ବୃଦ୍ଧି କରିଛନ୍ତି ବୋଲି ଯେଉଁ ଘୋଷଣା କରିଛନ୍ତି ଏବଂ ବହୁତ ବର୍ଷ ହେଲାଣି, 7 ବର୍ଷ ହେଲାଣି ସେ ଏହା ଘୋଷଣା କରିନଥିଲେ ବୋଲି, ଯଦି କରିନଥିଲେ କରିନଥାନ୍ତେ ଆଉ ଗୋଟିଏ ବର୍ଷ ଅସୁବିଧା କ'ଣ ହେଇଥାନ୍ତା। କରୋନା ଭଳି ଏକ ମହାମାରୀ ବିପଦ ପରିସ୍ଥିତି ଭିତରେ ଲୋକମାନେ ନିଜର ଜୀବନକୁ ବଞ୍ଚାଇବା ପାଇଁ ଏବଂ ଜୀବିକା ବଞ୍ଚାଇବା ପାଇଁ ଖୋଜୁଛନ୍ତି, ସେଭଳିଆ ପରିସ୍ଥିତିରେ ଯଦି ସରକାର ଶୁଳ୍କ ଗରିବ ଲୋକମାନଙ୍କର ପାଇଁ ବୃଦ୍ଧି କରିବେ, ମୁଁ କହିବି ଯେ ଗ୍ରିଡ୍କୋର ତଥ୍ୟରୁ ଜଣାପଡ଼ିଛି ଏ 4ଟି ବିଦ୍ୟୁତ୍ କମ୍ପାନୀ ଯେଉଁମାନେ ପ୍ରାଇଭେଟ୍ ବିଦ୍ୟୁତ୍ କମ୍ପାନୀ ଅଛନ୍ତି ତାଙ୍କ ଉପରେ ବକେୟା ଅଛି 5,963,21,00,000 ଟଙ୍କା। ସେ ଟଙ୍କା ଆଦାୟ କାହିଁ କରୁନାହାନ୍ତି? ବିପିଏଲ୍ଙ୍କ ଉପରେ ଏମାନେ କୌଣସି ପ୍ରକାର ଛାଡ଼ କରିନାହାନ୍ତି। ଏମାନେ ମଧ୍ୟବିତ୍ତ ପରିବାର, ମଧ୍ୟବିତ୍ତ ବ୍ୟବସାୟୀ, ଏମାନଙ୍କୁ ତଟି ଚିପିବା ପାଇଁ ଏ ବ୍ୟବସ୍ଥାଟି କରିଛନ୍ତି, 20 ପଇସା ବଢ଼େଇଛନ୍ତି। କାହାର ବଢ଼ିଛି? ମଧ୍ୟବିତ୍ତ ପରିବାର ଲୋକଙ୍କର, ମଧ୍ୟବିତ୍ତ ବ୍ୟବସାୟୀଙ୍କର ବଢ଼ିଛି, କିନ୍ତୁ ଯେଉଁମାନେ ଶିଳ୍ପପତି, ବଡ଼ ବଡ଼ ଶିଳ୍ପପତି ଅଛି ତାଙ୍କର କିଛି ହେଇନି, ତାଙ୍କର କୌଣସି ପ୍ରକାର ବଢ଼ିନାହିଁ। ଏମାନେ ବିଭିନ୍ନ ପ୍ରକାର ଉପାୟ ନେଇକି ଶିଳ୍ପପତିମାନଙ୍କଠୁ 1,000,000,000 କୋଟି ଟଙ୍କା ଏମାନେ ଆତ୍ମସାତ କରନ୍ତି, ନିଅନ୍ତି। ସେଇଥିପାଇଁ ଆଜି ଓଆର୍ସି ଯେଉଁ କମ୍ପାନୀ ଆଜି ରହିଛି ରାଜ୍ୟ ସରକାରଙ୍କର, ସିଏ ଆଜି ବଢ଼େଇଛି। ରାଜ୍ୟରେ ଆଜି 30 ଜିଲ୍ଲାରୁ 3,615 କରୋନା ଆକ୍ରାନ୍ତ ଚିହ୍ନଟ ହୋଇଛନ୍ତି, କ୍ୱାରେଣ୍ଟାଇନ୍ରୁ 2,118 ଏବଂ ସ୍ଥାନୀୟ ଅଞ୍ଚଳରୁ 1,497 ପଜିଟିଭ୍ ଚିହ୍ନଟ ହୋଇଛନ୍ତି। ଏଥିସହ କରୋନା ପଜିଟିଭ୍ ସଂଖ୍ୟା 2,22,734 ବୃଦ୍ଧି ପାଇଛି। ଖୋର୍ଦ୍ଧାରୁ ସର୍ବାଧିକ 671 ଏବଂ କଟକରୁ 371 ପଜିଟିଭ୍ ଚିହ୍ନଟ ହୋଇଛନ୍ତି। ସେପଟେ ରାଜ୍ୟରେ ସୁସ୍ଥଙ୍କ ସଂଖ୍ୟା 1,85,481 ପହଞ୍ଚିଛି, ସେହିପରି 33,122 ଜଣ ଚିକିତ୍ସାଧୀନ ଅଛନ୍ତି।
राज्यरे आज आउ 17 जणकर जीवन नेला किलर वायरस कोरोना राज्यरे मोट कोरोना मृत्यु संख्या 859 को वृद्धि पाइछि। खोर्धार सर्वाधिक 4 जण आक्रांतकर मृत्यु होइछि। सेपर कटक नयगढ़ रो 2 जण लेखा आक्रांतकर जीवन जाइछि। अनुगुल भद्रक बलांगीर ढेंकानाल जगतसिंहपुर कलाहांडी रो जण लेखा आक्रांतकर जीवन जाइछि। सेपर केन्द्रापड़ा पुरी और रायगढ़ रो जण लेखा आक्रांतकर मृत्यु होइछि। पणायत होउछि कोरोना महामारी। देशरे कोरोना जनित मृत्यु संख्या 98678 को वृद्धि पाइछि। गत 24 घंटा भितर 1181 जणकर जीवन नेइछि कोरोना। सेपटे देशरे सुस्थ हार मध्य वृद्धि पाइछि। 52,73,201 रे पहुंचिछि सुस्थ हार। गत 24 घंटा रे 85,376 जण सुस्थ होइथिबा बेले 9,40,705 आक्रांतकर चिकित्सा जारी रहिछि। देशरे मोट कोरोना आक्रांतक संख्या 63,12,585 छुइथिबा बेले दिनकरे 86,821 कोरोना आक्रांत चिन्हट होइछन्ति। कोरोना कायरे पूरा विश्व हु होई बढ़ी चली मृत्यु ग्राफ। समग्र विश्व में 10,18,193 मुंड नेला कोरोना। मोट आक्रांतक संख्या 3,41,46,558 पहुंच सारी। से कोरोना सुस्थ हेले 2,54,13,892 संक्रमित। गत 24 घंटे विश्व में 3,12,433 संक्रमित चिन्हट होता बेले 6,184 जन मृत्यु होती। आमेरिका 7,44,273 जन कोरोना संक्रमित होता बेले 2,11,738 जन मृत्यु होती। ब्राजिल संक्रमित संख्या 48,13,586 पहुंचा बेले मृत्यु संख्या 1,43,962 छुई। सेपरि रुषिया 11,76,286 संक्रमित चिन्हट होता बेले 20,722 जन मृत्यु होती। परवर्ती खबर को आसीबा कृषि आईन को नहीं केन्द्रमंत्री प्रताप षडंगी सांबादिक सम्मेलन। कृषि आईन द्वारा चाषी लाभवान हेबे बोली मंत्री कहिछन्ति। षडंगी कहिछन्ति विरोधी याकु जानिशुणी विरोधी को विरोध करुछन्ति। कृषि आईन संपर्क में लोकों बुझाइब बीजेपी। एथिपाई 15 दिन घर को घर जाई लोकों बुझाजिबो बोली सूचना दैछन्ति। ए आईन रे चाषी को स्वाधीनता मिलला। स्वाधीनता 73 वर्ष पर तार उत्पादन को से विभिन्न स्थान रे बिक्री करिवर निज राज्य भितरे राज्य बाहरे अन्य राज्य रे विदेश चासी परि करिवा द्वारा चासी को गुटे कॉम्पिटिटिव मार्केट रे लाभान्वित हेबार गुटे अवसर मिलिला। कॉर्पोरेट सेक्टर को लाभ करिया पे बिल करा जाय नै। ए बिल चासी रो लाभ पई कराय छि। कोनोसी धूर्त ग्रुप जदि यार लाभ नियंती एवं चासी को शोषण करती तले तंग दंडित करा जइबो। जे अर्थदंड रो व्यवस्था छि एवं केन्द्र सरकार अन्य प्रकार इंटरवेन करि करि तंग दंड करा जइबो। आइन रे व्यवस्था छि जिते आईन टा प्रयोग हम धरत आप चाष करेंगे काले धोई मरुड़ी चाष बंद करदे कि चाष करेंगे धोई मरुड़ी प्रतिकार करेंगे आईन के प्रयोग करवा आईन तो चाषी हित सब प्रकार सुरक्षा कवच रखी जे कर पेनाल प्रोविजन अच्छी। यूपी हाथरस जघन्य मामलें योगी सरकार को घेरिले विरोधी। आज पीड़िता पर भेटे राहुल गांधी और प्रियंका गांधी हेले पूर्व स्थानीय अंचल धारा 144 लग जा लोकों जवा आसवा प्रतबंधक लग जापटे उत्तर प्रदेश हाथरस गणदुष्कर्म पीड़िता पर कथ मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ। भिडियो कल मध्यम कथा अभियुक्त विरोध में कठोर कार्यानुष्ठान ग्रहण करने को पीड़िता बापा मुख्यमंत्री को मुख्यमंत्री पीड़िता बापा आश्वासना दे अभियुक्त विरोध में कड़ा कार्यानुष्ठान ग्रहण करने 25 लाख टंका अनुदान घोषणा करिछन्ति। परिवार जने सदस्य को चाकरी दिया 25 लाख टंका अनुदान दिया परिवार को रहिबा पई घर जोगाई दिया जिबा नै घोषणा करिछन्ति मुख्यमंत्री। सेपटे घटनार तदंत आरंभ करिछि एसआईटी। ए मामलें एसआईटी दुई जन को गिरफ्त करिछि। पूर्व मामलें 4 जन अभियुक्त गिरफ्त होइथिले। फाइंडिंग तो मिला है कि आप कुछ बात नहीं करते हैं। हम रिपोर्ट अपनी कंप्लीट कर देंगे। आज घर वालों से बात हुई और बाकी लोगों ने प्रारंभिक जो जांच करनी थी वो जांच स्टार्ट करने में थोड़ा समय लगेगा और जो हमारी रिपोर्ट होगी वो हम लोग शासन को जो है निर्धारित समय सीमा में हम लोग दे देंगे। अभी किन किन लोगों से और सर बातचीत करना बाकी है? अभी धीरे धीरे वो कोई कई लोग हैं पुलिस में हैं बाकी और लोग हैं बाकी और कई अभिलेख हैं ये सब है। वो डायनेमिक है मतलब वो आगे हो सकता है कुछ और यहाँ से कुछ और निकले सर तो जैसे ऐसा होगा हमें 7 दिन की सीमा दी गई है हम लोग उसी में जो है इसको पूरी कर देंगे।
मुझे लगता है कि हमको जो पीड़िता के परिजन और उनके द्वारा जो कही हुई बातें हैं उनका हमको सम्मान करना चाहिए। हाँ, मैं इसमें आपको बताना चाहूँगा कि हाथरस के जो सभी बॉर्डर हैं वो सील किए हुए हैं और इसके अलावा जो आसपास के जनपद हैं उनसे भी हम कॉन्टैक्ट में हैं। हमारे यहाँ पे मैं बता दूँ धारा 144 लगी हुई है और 5 से अधिक व्यक्तियों को इकट्ठा होने की हम अनुमति नहीं दे रहे हैं और हम उसका स्ट्रिक्टली कंप्लायंस करेंगे। देखिए, उसकी मेडिकल रिपोर्ट मैंने देखी है और उसका जो ऑब्जर्वेशन है वो फाइनल ऑब्जर्वेशन ये है कि FSL की जांच के लिए भेजा गया है और FSL की जांच के बाद ही ये प्रूव हो पाएगा कि उसमें उनका रेप हुआ था या नहीं हुआ था। उसमें कोई स्पष्ट उसमें मंतव्य उसमें नहीं दिया गया। मतलब अभी यूपी में जो मन चले लोग हैं जो बहन बेटियों का उत्पीड़न कर रहे हैं, महिलाओं का उत्पीड़न कर रहे हैं, तो उन पर ये सरकार जरूर अंकुश लगाएगी, लेकिन ऐसा नहीं हुआ, बड़े दुख के साथ कहना पड़ता है। पाणिपाग खबर को आसिबा, उत्तर पश्चिम बंगोपसागर और ओडिशा उपकूल घूर्णिबलय लघुचापर रूप नहीं छि। या प्रभाव में सारा राज्य विभिन्न अंचल में वर्षा जारी रही। 5 दिन जाए राज्य में वर्षा लाग रही। आगामी 24 घंटे प्रबल अति प्रबल वर्षा होवार संभावना अच्छी। एथिलागि विभिन्न जिला को वार्निंग जारी करा। कोरापुट, रायगढ़, खोर्धा, बौद्ध, नयागढ़, जगतसिंहपुर, कटक, केन्द्रापड़ा, संबलपुर, कलाहांडी, भद्रक जिले में प्रबल वर्षार संभावना अच्छी। ऋषिकुल्यार जलस्तर बढ़िया आशंका थिबारु दलिया अंचल जलबंदी संभावना अच्छी। तेणु सतर्क रहिबाकु परामर्श देछि पाणिपाग केन्द्र। सेपटे समुद्र अशांत थिबारु मत्स्यजीवींक पई सतर्क सूचना जारी करा जाइछि। केन्द्र गृह मंत्रालय पक्षरु जारी हेला रीओपनिंग गाइडलाइन। एथिरे सरकार आउ केतक कटकणा को कोहल करिछन्ति। गाइडलाइन अनुसार आसंता अक्टोबर 15 सारा देश में खोलिबो सिनेमा हॉल थिएटर। 50% दर्शकों को नहीं चलो सिनेमा हॉल और थिएटर। तबे कंटेनमेंट मध्य आसुवा सिनेमा हॉल गुड़िक बंद रहिबो। अन्य पक्षरे वाणिज्यिक प्रदर्शनी गुड़िक आयोजन को मध्य अनुमति दिया जाइछि। एथिलागि केन्द्र वाणिज्य मंत्रालय एसओपी जारी करिबो। सेपरि क्रीडाभित अभ्यास उद्दिष्ट स्विमिंग पूल मध्य खोला रहिबो। एथिपाई केन्द्र क्रीडा मंत्रालय पक्षरु एसओपी जारी करा। मनोरंजन पार्क समान धरणर पार्क गुड़िक मध्य खोलिबाकु अनुमति दिया जाइछि। एथिलागि स्वास्थ्य मंत्रालय एसओपी जारी करिबो। अन्यपक्षरे स्कूल कॉलेज और शिक्षानुष्ठान खोलिबा संपर्कर निष्पत्ति नेबा लागि राज्य सरकार मानकु स्वाधीनता दिया जाइछि। तबे देशरे अंतर्जातीय विमान यात्रा को अनुमति दिया जाइ नाही। कंटेनमेंट जोन बाहर लॉकडाउन मना। अक्टोबर 31 जाए केवल कंटेनमेंट जोन रे लॉकडाउन लागू रहिबो। 100 जन को नहीं सामाजिक कार्यक्रम होइपारिबो। आजठारु पुरीरु छाड़िबो ट्रेन। 3टी ट्रेन पुरीरु छाड़िबा नै रेल स्टेशन रे करा जाइछि व्यापक व्यवस्था। पुरी अहमदाबाद, पुरी दुर्ग, पुरी नुआदिल्ली पुरुषोत्तम, पुरी सियालदा ट्रेन चलाचल आरंभ करिबो। रेल स्टेशन रे सानिटाइजेशन करा जाउछि। पुरी रेल स्टेशन आजठारु स्वाभाविक होइछि। जदि कहबा आजठारु ट्रेन चलाचल करिबो ये होछि पुरी दुर्ग ट्रेन जोटा कि आज संध्या 5:30 छाड़ब किंतु ता पूर्व जदि कहबा तबे रेल स्टेशन रे आपण देखुथिबे कि स्वतंत्र सामाजिक दूरत्व रक्षापाई स्वतंत्र भाव गोल बुला जाउछि जोथिरे कि जो पर्यटक व यात्री आसिबे से ट्रेन में प्रवेश करिया मात्रे ही से माने ए गोल द्वारा ठिया हेकि आसिबे एवं एभलि भाव पुरी रेल स्टेशन प्रवेश ठारु प्लाटफर्म रो इंजिन पर्यंत संपूर्ण भाव गोल कर देखिपे तार दृश्य रेल विभाग पक्ष देखुवे कि ट्रेन को सानिटाइज कर संपूर्ण भाव ट्रेन रितर अंश कोई कह तेज संपूर्ण भाव सानिटाइज करा कारण प्लाटफर्म सहित ट्रेन सानिटाइज व्यवस्था कर निश्चित पक्ष जब कह तेरे आज पुरी जदि कह पुरी अहमदाबाद प्रथम छाड़बापर पुरी दुर्ग छाड़बापर पुरी पुरुषोत्तम छाड़ब तेणु निश्चित भाव जदि कह सानिटाइज प्रक्रिया को जोरदार करें ट्रेन कथा कह तेज ट्रेन जेहेतु भितर मध्य वाशिंग करपटे काउंटर ठू आरंभ कर विभिन्न जगह को सानिटाइज कर विशेष भाव में व्यवस्था कराई कि जो यात्री मैंने आसवे जो भाव से नियम कानून मानवे और से अनुसार व्यवस्था करें आप देखते स्टेशन को संपूर्ण भाव कर सानिटाइज करमचारी मैंने लगी व्यवस्था को आज कड़ाकड़ी करी मैंने जब ट्रेन
दृश्य देखा चाहिए आप देखुए कि ट्रेन को संपूर्ण भाव सानिटाइज कर देखुए कि ये पूरा ट्रेन दृश्य सीट हौ बगी हौ सबको पूरा विशोधन कर पर्यटक मैंने गोटे स्वच्छंदर जात्रा करें कौन से मनरे गोटे भय रहीबनी रेल विभाग पक्षर यह व्यवस्था कराऊ निश्चित पक्षे आज 5:30 जो ट्रेन चलाचल कर पर्यटक मैंने जो ऑनलाइन जो मैंने बुकिंग करवल जीवाप व्यवस्था कराऊपटे अगर कहारी को जनरल टिकेट व्यवस्था ना संपूर्ण भाव ये पूरी दुर्गर दृश्य जहाँ देखते एवं स्वतंत्र भाव में यह ट्रेन को विशोधन कराई भाव में यही जाने स्वच्छंदर गमनागमन करेंगे तो निश्चित पक्षे आम कहीपर कि रेल विभाग पक्षर जात्री सुरक्षा रेल कर्मचारी सुरक्षा एवं स्टेशन भितर विशोधन कर सुरक्षित कराफर जी मैंने सुरक्षित रहीपर और समस्ते गोटे स्वच्छंदर जात्रा करें। खोर्धा जिला सारु और शिल्पांचल ओटीवी जमी जालियाती अभियोग पुणि परे पुणि थरे मापचुप आरंभ करिछि प्रशासन बेगुनिया तहसीलदार और कर्मचारी उपस्थित में मापचुप चली गोचर जमी में रास्ता होइतिबारु नाली पताका पोतिला प्रशासन ओटीवी कर्तृपक्ष दुरात्म विरोध में किसी दिन तले जिलापा निकट में फेराद होते सारु ग्रामवासी किसी वर्ष तले ओटीवी कर्तृपक्ष सारु जयमंगल और गोड़पुट गांव रमी कि सेठे बड़ बड़ घर पचेरी पोखरी रास्ता निर्माण होता जो निज चाषजमी को लोके अभोग लोकों अभोग भित्तिक आज पुणी थे जमीर मापचुप आरंभ कर प्रशासन एक टीम गठन कर जिला प्रशासन अभियोग तदंत कर सविशेष रिपोर्ट सात दिन मध्य जिलापा प्रदान पर जमी जालियाती और जबरदखल उपर कार्यानुष्ठान ग्रहण अतिरिक्त जिलापा सूचना देखते जदि से भितरे कौनसी जमी गोचर जमी किंबा कौनसी लोकंकर जमी रे से अवरोध करिसंती कांथ उठैछंती कि जहाँ भी आप लोकंकर अभियोग अछि ताकू निश्चय तदारक करा जीवो आमे किछि जानिला परे आमरो प्रिलिमिनरी रिपोर्ट आसिला परे आमे ताकू नोटिस दबो जे नै जदि गोचर लैंड थिबो ताले सर भंगा हबो कि सर निश्चय आईन अनुसार जहाँ नियम अच्छे जे गोचर जमीरे आम करदी गोचर जमी सेमती कौन अधिकृत होती रिपोर्ट आसमें निश्चय कर कलाहांडी जिले में इंद्रावती बहुमुखी प्रकल्प हेला परे चासी माने केनाल पानी पाइबार आशा करथिले किंतु चासी को आशा आशा रे रही जाइछि प्रत्येक वर्ष केनाल मरामती नारे कोटी कोटी टंका खर्च करा जाउथिले सुधा ता चासी को काम रे आसुनी भलो करी देखंतु एही दृश्य को एहा वन विभाग रो कोनोसी वनीकरण नहे एहा हेउछि कलाहांडी जिला इंद्रावती बाम केनाल गंभारीगुडा सब माइनर केनाल रो दृश्य अनाबना गच्छरे भरी जाइछि संपूर्ण केनाल ए केनाल डे पानी प्रवाहित होतबा बळे से पानी को व्यवहार करी चासी निज चाष कार्य तुलाई थे दीर्घ 10 वर्ष हेला ए केनाल अवस्था एभली रहिछि फळरे तळमुंड को आ केनाल पानी मारु नथिबा चासी अभिजोग करिछन्ति 8-10 वर्ष हे गला ई प्रॉब्लम जेहेतु गंभारीगुडा सब माइनर केनाल रे आर गोटे सब माइनर कासीवाल सब माइनर 2 गोटे करि देले सरकार तो आम प्रत वर्ष कौच एसडीओ सार के इंद्रावती की जाकर एसडीओ आज्ञा किसी बुझार नहीं सुझार नहीं किसी नहीं केनाल किसी मेन्टेनान्स हबार नहीं पा भी बिल्कुल हबार नहीं आम जिते चाषी अच्छू बिल्कुल आम पा भी नहीं पाइबार तल्के आर जिते थर आम जलकर पूरा बांधवाटा बांधुचु इंद्रावती बाम केनाल करतृपक्ष अवहेला जो हंतसंत होती प्रत्येक वर्ष चाषी मैंने जलकर बांधुवा बेले दीर्घ वर्ष हेब केनाल अधीन तलमुंडर चाषी मैंने आई पार अभोग कर यह सब माइनर केनाल टी इंद्रावती बाम केनाल मुख्य शाखु बाहरी बेले केनाल तैयारी होगा समय यह सब माइनर आउ गोटे सब माइनर या जना तेरे गोटे सब माइनर आउ एक सब माइनर केनाल बाहर संपूर्ण बेआईन बोली निजे इंद्रावती मुख्य निर्माण जंत्री स्वीकार करूँ क्यमेरा सामने से किसी कह मना केनाल तो साफ सुतर किसी नहीं गुड़ा गोटे केनाल दिहला से जो पा से दिन सर्ट हो गला जलकर बंधा होता कले केनाल टे उगरा करा पड़वा टे बड़ नला टे बड़ दवा पड़वा आम जलकर बांचू आज सुखे सुखे आज आम जलकर बांचू गोटे चाषी आम चाषी मूलिया आम चाकरिया नहीं सीना किसी नहीं सीना चाष है तो खेमु नहले भोके मरमु केनाल मरामती नारे खर्च हो लक्ष लक्ष टंका
तथापि जाऊनी केनाल रो दुरावस्था जहाँकि चाषी पाई पाल्टी बड़ समस्या। कलाहांडी अंशुमान पात्र न्यूज 18 ओडिया। समय सरी बुलेटिन को ये रखुचु। नमस्कार।